गाइस, अमेरिका में रहने वाले कुत्ते की किस्मत खुल गई है और वो जल्द ही करोड़ों का मालिक बनने वाला है। जी हाँ गाइस, आप ठीक सुन रहे हैं। दरअसल कुत्ते की मालकिन, जिसका नाम जू एसेन है, वो प्लेबॉय मैगजीन की एक टॉप मॉडल है और वो अपनी पूरी संपत्ति अपने कुत्ते के नाम करने वाली हैं। मॉडल ने इसके लिए वकीलों से बात भी शुरू कर दी है, पर कुत्ता इतनी संपत्ति का क्या करेगा वो तो ऊपर वाला ही जाने। गाइस, क्या आपको भी इस कुत्ते की किस्मत से जलन हो रही है? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।